हेलो दोस्तों, आप लोगों का स्वागत है इलेक्ट्रिकल टिक्स में। तो आज हम लोग मिक्सर रिपेयर करने वाले हैं, जो कि हेवेल्स कंपनी का मिक्सर है। जिस कस्टमर का है वो बोल रहा है कि हमारा मिक्सर बहुत ज़्यादा साउंड कर रहा है। ठीक है, तो हम जानेंगे समझेंगे कि हमारा आवाज़ किस में से आ रहा है, मिक्सर से आ रहा है फिर जार से आ रहा है। ठीक है, तो आइए मैं चला के आपको दिखाता हूँ यहाँ पे। ठीक है, तो सबसे पहले क्या करेंगे, 220 वोल्ट की सप्लाई देंगे इसमें हम लोग। ठीक है, तो आइए देखिए कैसे चल रहा है ये। तो आप देख सकते हैं कितना फाइन चल रहा है, यानी हमारा जो मिक्सर है वो बिल्कुल सही है। ठीक है, दिक्कत कहाँ से है देखते हैं। हमारा जार का जो बूस्ट है देख सकते हैं वो कट गया है। ठीक है, ये देख सकते हैं कितना प्ले हो रहा है, जिसकी वजह से चल रहा है। तो बहुत ज़्यादा हमारा जो जार है वो साउंड कर रहा है। ठीक है, यहाँ भी देख सकते हैं इसमें प्ले है, सारे यहाँ पे बूस्ट कटे हुए हैं, आपको देख सकते हैं यहाँ पे। ओके, तो इस कंडीशन में क्या होता है, हमारा बहुत ज़्यादा साउंड होता है। ठीक है, जब साउंड होगा तो मिक्सर बहुत ज़्यादा आवाज़ करेगा, जैसे लगेगा कि हमारा मिक्सर आवाज़ कर रहा है। ठीक है, तो इसको कैसे रिपेयर करेंगे, A to Z जानेंगे समझेंगे। ठीक है, तो सबसे पहले क्या करते हैं हम इसका, अगर जो अलग से साकिट आता है, अगर साकिट चेंज करना हो तो साकिट चेंज कर सकते हैं, नहीं तो इसका बूस्ट हम लोग चेंज करेंगे। ठीक है, क्योंकि इसका साकिट लगाने से बेहतर है कि हम लोग इसका बूस्ट डाल देंगे, यानी बूस्ट एक्सचेंज कर देंगे तो आसानी से ये रिपेयर हो जाएगा। ठीक है, तो ये आगे की दिशा में क्या होता है, खुलता है, यानी फॉरवर्ड दिशा में खुलता है। ठीक है, रिवर्स दिशा में क्या होता है, टाइट होता है। ठीक है, तो यहाँ पे फटाफट आइए हम लोग एक एक चीज़ को निकाल लेते हैं। जो ब्लेड है, ऊपर का जो नट है उसको खोल लेना है। ठीक है, तो वही फटाफट इसको निकाल के आपको इसको बूस्ट को चेंज करके आपको मैं दिखाता हूँ। ठीक है, तो यहाँ पे देख सकते हैं बूस्ट को चेंज करने समय क्या क्या ध्यान रखना चाहिए। ठीक है, तो यहाँ पे देख सकते हैं जो बूस्ट है वो हमारा बहुत ज़्यादा ख़राब हो चुका है, जिसकी वजह से हमारा ये निकल नहीं रहा है, साफ्ट है। ठीक है, तो सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, इसका जो कपलर होता है उसको ओपन करेंगे। तो यहाँ ओपन हो जाएगा तो हमारा आगे की साइड इसको निकाल लेंगे साफ्ट को। ठीक है, और यहाँ पे देख सकते हैं जो हमारा बूस्ट है वो कितना बुरी तरह से ख़राब हो चुका है, जिसकी वजह से लीकेज भी हो रहा है और समस्या क्या हो रहा है, साउंड का आ रहा है। ठीक है, तो इसको रिपेयर करने के लिए क्या करेंगे, इस तरह से देख सकते हैं हम लोग सारी चीज़ को निकाले, जो भी वाशर वगैरह पैकिंग है उसको निकाल लेना है। ठीक है, यहाँ पे देख सकते हैं जो भी वाशर वगैरह है जिसको निकाल लेना है। ठीक है, और यहाँ पे हमारा बीच में एक बूस्ट होता है, जो पीतल का बूस्ट होता है, मिक्स होता है ये। ठीक है, तो ये फटाफट इसको देखिए कैसे निकाला जा रहा है इस तरह से। तो यहाँ पे देख सकते हैं जो बूस्ट है उसके सेंटर में से रख लेना है, और ऊपर से यहाँ पे देख सकते हैं इस तरह से रखना है। जिस तरह से सुविधा हो निकालने का उस तरह से आप लोग रख के निकाल सकते हैं। ठीक है, यहाँ पे देख सकते हैं किस तरह से एक ही बार में हमारा बूस्ट निकल गया। ठीक है, तो इसमें जो बूस्ट लगा है उसमें नंबर लिखा होता है, या फिर आपको देखने को मिलेगा कि हमारा एक बूस्ट पतला होता है, एक मोटा होता है। ठीक है, तो ये देख सकते हैं निकालते समय ध्यान देना है। ये देख सकते हैं हमारा बूस्ट जो है पतला वाला है, ये देखिए कितना आसानी से बूस्ट निकल गया। ठीक है, तो जिस तरह से निकाले हैं उसी तरह से बैठा देना, अच्छे से फिटिंग कर देना। ठीक है, हमको ये देखना है बूस्ट लगाते समय कि जितना हमारा ऊपर की तरफ था उतना ही निकालना है। ठीक है, नहीं तो हमारा जो कपलर होता है उसको एडजस्टमेंट करने में बहुत दिक्कत होता है। ठीक है, तो सबसे पहले यहाँ पे इस तरह से हमको बूस्ट को रख लेना है, और हमको लकड़ी के जो बेट होता है उसकी सहायता से इसको अंदर की तरफ पुश करना है। ठीक है, देख सकते हैं इस तरह से हमको लकड़ी की सहायता से इसको अंदर की तरफ बैठाना है। ठीक है, तो ये फटाफट इसको इस तरह से बैठा लेते हैं। बैठाने के बाद से हमको सेंटर देख लेना है, जिस तरह से जितना एडजस्टमेंट पे था उतना ही एडजस्ट करना है। ओके, तो यहाँ देख सकते हैं बूस्ट कितना आसानी से लग गया। अब बिल्कुल लूज नहीं होना चाहिए हमारा बूस्ट, अगर लूज भी होगा तो बहुत जल्दी ख़राब हो जाएगा। ठीक है, तो हमको इसमें टाइट बूस्ट जाना चाहिए। लूज जा रहा है तो थोड़ा सा फेविक्विक का इस्तेमाल कर सकते हैं आप लोग। ठीक है, तो आइए फटाफट यहाँ पे जैसे बूस्ट हमारा लग के कंप्लीट हो चुका। जो भी पैकिंग वगैरह है आइए फटाफट इसको लगा लेते हैं। तो इस तरह से आपको पैकिंग लगा लेना, जिस तरह से मैं लगा रहा हूँ, देख सकते हैं कितना आसानी से पैकिंग लग गया। ठीक है, और यहाँ पे जैसे जो हमारा साफ्ट है वो बहुत ज़्यादा जंग लग के ख़राब हो चुका है। देखिए कभी भी अगर आप बूस्ट चेंज कर रहे हैं तो साफ्ट जरूर चेंज कर दें। ठीक है, तो इतना सारा साफ्ट है, हम उस साफ्ट का जो साइज़ है उतना छोटा हम ले लेंगे, जितना बड़ा साइज़ है उतना ले लेंगे। ठीक है, तो ये देख सकते हैं हमारे पास जो नया साफ्ट है इसका देख सकते हैं हमारा कितना अच्छे से ये वाला साफ्ट लग जाएगा। इतने सारे साफ्ट है, तो जो साइज़ का साफ्ट है उसको लेना है आपको। ठीक है, तो इस तरह से नाप ले लेना है, नापने वास्ते अच्छे से इसको नया वाला हमको साफ्ट लगा लेना है। ठीक है, तो क्योंकि जो पुराना वाला साफ्ट उसको स्क्रैच ज़्यादा आ गया है, जिसकी वजह से नया वाला बहुत जल्दी ख़राब हो जाएगा। ठीक है, तो ये हमारा ब्लेड होता है, ब्लेड को जिस तरह से खोला गया है उसी तरह से हमको लगाना, उल्टा ब्लेड नहीं लगाना है। ठीक है, ये तो मसाला पीसेगा नहीं, मेही नहीं करेगा और चलेगा तो बहुत ज़्यादा दिक्कत होगा, डिसबैलेंस चलेगा। ठीक है, तो इस तरह से अच्छे से हमारा जो भी नट वगैरह है उसको टाइट कर लेना है। तो आइए फटाफट इसको टाइट कर लेते हैं। तो यहाँ पे जैसे कितना अच्छे से हमारा जो ब्लेड और स्क्रू पे उसको अच्छे से टाइट कर लेना है यहाँ पे। तो उसको टाइट करने के बाद थोड़ा सा यहाँ पे जो भी हमारा रबड़ होता है जो लीकेज को पानी नहीं छूने देता, ये पानी लीकेज की समस्या को रोकता है ये। ओके, तो फटाफट यहाँ पे देख सकते हैं कितना अच्छे से पैकिंग वगैरह लगा लेना है। ठीक है, और थोड़ा सा ऑयलिंग का इस्तेमाल करना है यहाँ पे, थोड़ा सा ऑयल लगाएंगे इसमें। ठीक है, तो वही फटाफट इसको ऑयल लगा लेते हैं यहाँ पे, थोड़ा थोड़ा ऑयल लगाना, बहुत ज़्यादा नहीं, नया ऑयल का इस्तेमाल करें। ठीक है,
तो देख सकते हैं हल्का हल्का लगाना है, नहीं तो मसाले वगैरह में चला जाएगा, दिक्कत होगा। तो थोड़ा सा ऑयल का इस्तेमाल करेंगे हम लोग, केवल इसको बूस्ट जल्दी ख़राब ना हो उसके लिए। तो यहाँ देख सकते हैं बूस्ट को अच्छे से नचा नचा कैसे थोड़ा टाइट जाता है, तो उसको अच्छे से बैठा लेना है, ठीक है। देख सकते हैं कितना अच्छे से लग गया यहाँ पे। लगने के बाद से यहाँ पे पीछे की तरफ हम लोग क्या करेंगे, जो भी जितना हमारा गैप हो रहा है उतना वाशर लगा देंगे। तो यहाँ देख सकते हैं कितना अच्छे से वाशर लगा के हम लोग कपलर को अच्छे से टाइट कर देंगे, ठीक है। तो यहाँ देख सकते हैं जो कपलर हमारा होता है वो हमारा रिवर्स साइड में क्या होता है, टाइट होता है, ठीक है। फॉरवर्ड दिशा में खुलता है, रिवर्स में टाइट होता है, ठीक है। तो आइए फटाफट इसको यहाँ देख सकते हैं हमारा रिपेयर हो चुका है। अब यहाँ पे हमारा बूस्ट वगैरह लग के जो भी पैकिंग वगैरह अच्छे से लग के एडजस्ट हो गया। तो ये मैं चला के आपको दिखाता हूँ कैसा आवाज़ कर रहा है कि नहीं कर रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए लगा रहे हैं, यहाँ पे लगा तो आप देख सकते हैं कितना फाइन चल रहा है यहाँ पे, ठीक है। तो इसी तरह से जो भी जितना भी जार है उसका हम बूस्ट चेंज कर लेंगे, ठीक है, बड़ा छोटा जो भी है। तो इस तरह से आप बूस्ट चेंज कर लें, आपकी सारी समस्या सॉल्व हो जाएगी, ठीक है। तो जो भी बूस्ट वगैरह चेंज करने से आवाज़ बिल्कुल 100% ख़त्म हो जाएगा। आपने देखा, ठीक है। देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में।